हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। ये है एक एटमबर्ग गोरिल्ला फ़ैन, सीलिंग फ़ैन है दोस्तों। ये मैं आज इसका आपका टीयर डाउन वीडियो दिखाऊंगा। इसके अंदर क्या क्या होता है मैं सारे पार्ट्स की जानकारी दूंगा आपको। इसका टॉप हो गया, टॉप व्यू है ये। मैं इसको खोलता हूँ। मैंने इसको पहले से ही खोल के रखा है, मैं ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बनाना चाहता था इसलिए। ये देखिए पंखे के अंदर वाला आर्मेचर मतलब कॉइल है ये। इसमें एक मदरबोर्ड लगा हुआ है जो एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। एसी को डीसी 24 वोल्ट में। एक बीएलडीसी मोटर है ये, एक बीएलडीसी मोटर है। देखिए आपको दिखा भी दे रहा हूँ। इसमें एक मैग्नेट लगा हुआ है चारों तरफ। ये देखिए इसमें स्क्रू ड्राइवर चिपक गया है। इसमें चारों तरफ मैग्नेट लगे हुए हैं। 1 2 3 4 5 6 और 7। इसमें 7 मैग्नेट लगे हुए हैं। 1 2 3 4 5 6 7। इसमें 7 मैग्नेट लगे हुए हैं। इस मैग्नेट के कारण इसमें आधी जो 28 वाट का पंखा है उसमें से आधी पावर इस मैग्नेट के थ्रू इसमें आती है। इस कॉइल से एक मैग्नेटिक फील्ड बनती है। इससे ये कम पावर में भी, कम वाट में भी अच्छी तरह से रन करता है और आपकी बिजली की सेफ्टी करता है। कंपनी ने सही कहा है, इसमें मैग्नेट लगा हुआ है। और इसकी कॉइल एक बीएलडीसी मोटर है। बीएलडीसी मोटर में 3 वायर होते हैं। इसमें 6 कॉइल एक साथ चलती हैं। एक कॉइल ये चलती है, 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 एक ही कॉइल। 6 कॉइल इधर चली, 6 कॉइल इधर चली, 6 कॉइल इधर चली, 6 कॉइल इधर, 6 कॉइल इधर। इसमें बारी बारी से करंट 6 कॉइल में भेजा जाता है जिसके थ्रू ये रोटेट होता रहता है। और इससे और इस जितनी स्पीड से रोटेट होगा और इतनी स्पीड से ये रोटेट होगा। ये एटमबर्ग गोरिल्ला पंखा का टीयर डाउन वीडियो है। मैं इसके मदरबोर्ड का रिव्यू दे रहा हूँ। ये मेन ट्रांसफार्मर है, ये कैपेसिटर है, ये एक ट्रांजिस्टर लगा है, ये मॉसफेट है और ये कुछ नीचे आईसी लगी हुई हैं। ये देख लिए कंपोनेंट। ये कैपेसिटर है, ये कॉइल लगी हुई है, ये एक छोटा सा कैपेसिटर है। काफ़ी अच्छे पार्ट्स लगे हुए हैं, लॉन्ग टाइम तक चलने वाला पंखा है ये। मैं आपको दिखा भी दे रहा हूँ, आप देख सकते हैं। ये इसकी मेन वायर हैं एसी आउट इनपुट के लिए। इसमें कोई कैपेसिटर नहीं लगता है, ये डायरेक्ट एसी से ही चलता है। इसकी नीचे वाली कॉइल है, इसमें एक एलईडी बल्ब है और एक आयर ब्लास्टर है। इस रिमोट के थ्रू हम इस पंखे को कंट्रोल कर सकते हैं। ये इसका ऊपर वाला भाग है, इसमें एक बेयरिंग दी गई है। इसमें 62 की बेयरिंग लगी हुई है। ये भी 62 की ही बेयरिंग है। ये बॉल बेयरिंग है, ये एक बॉल बेयरिंग लगी हुई है इसमें। और ये मैग्नेट हो गए हमारे जो चारों तरफ लगे हुए हैं। और ये हमारा आर्मेचर कॉइल हो गई, मदरबोर्ड हो गए। बस इसमें इतना ही था। थैंक यू मेरा वीडियो देखने के लिए, शुक्रिया वेरी मच। वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। थैंक यू वेरी मच।